अब बच्चों, अब हम एक मैथमेटिकल फॉर्मूला बनाएंगे रिजल्टेंट ऑफ टू वेक्टर्स. हेडिंग डालो, फॉर्मूला for the resultant of two vectors by triangle law. Formula of resultant of two vectors by triangle law. अभी सिखाया, अभी 5 मिनट. एक वेक्टर कितना है बोलो, a, दूसरा कितना है b, और उनके बीच में एंगल कितना है, थीटा. ये दिया हुआ है. वैल्यू एक की दी हुई है a, दूसरे की दी हुई है b, और उनके बीच का एंगल दिया हुआ है कितना, थीटा. वैल्यू दोनों की पता है और उनके बीच का क्या पता है, एंगल. अब देखो मैं क्या करता हूं. मैंने b को शिफ्ट किया उसके बिल्कुल पैरेलल, और टेल और टिप साथ ले आया. अच्छा, ये एंगल कितना है, थीटा. तो ये एंगल भी कितना होगा, थीटा. थीटा ही होगा ना, इतनी मैथ्स तो हमको आती है ना. वेरी गुड. अब हम किसी तरीके से इस लेंथ को मेजर करेंगे. तो वो लेंथ क्या होगी, रिजल्टेंट. वो लेंथ क्या होगी, रिजल्टेंट. विच लॉ, ट्रायंगल लॉ. वो लेंथ मेजर करेंगे इन टर्म्स ऑफ लेंथ a, इन टर्म्स ऑफ लेंथ b, एंड इन टर्म्स ऑफ थीटा. अभी बताता हूं, रुको. ये बताओ, ये जो ट्रायंगल है, ये वाला ट्रायंगल, ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है. उसका जो ये है, ये उसका क्या है, हाइपोटेन्यूज. देखो मैं कुछ लिखता हूं तुम्हारे सामने. cos थीटा इज बेस अपॉन b. आया समझ में. cos थीटा इज दिस साइड अपॉन दिस साइड. तो ये BC की वैल्यू आ गई b cos थीटा. और ये वाली आएगी वैल्यू b sin थीटा. अब मुझे बताओ, ये जो पूरा बेस है, दिस इज a प्लस b cos थीटा, एंड दिस इज b sin थीटा. अब देखो हम क्या करेंगे. Are you clear? ये जो ब्रैकेट में लिखा है उसका स्क्वायर किया तो a स्क्वायर स्क्वायर प्लस 2ab cos थीटा. अब बेटा थोड़ा ध्यान से देखना. हाँ, बच्चों b स्क्वायर cos स्क्वायर, यहाँ है b स्क्वायर साइन स्क्वायर. b स्क्वायर को ब्रैकेट कॉमन लिखा, cos स्क्वायर प्लस साइन स्क्वायर विल बिकम 1.
तो ये रिजल्टेंट जो है उसकी वैल्यू, वो थर्ड साइड जो है उसकी क्या निकल आई, लेंथ. व्हाट इज द लेंथ, a square plus b square plus 2ab cos theta under root. This is the magnitude of resultant. What is theta, by the way? It is the angle between the two vectors with their tails together. What is theta? The angle between the two vectors with their tails together. लिख देता हूं, तो बाद में बोलोगे पता नहीं था. लिख लो. सही है. लिख लिया. लिख लिया बच्चों.